हेलो गाइज, वेलकम बैक टू माय चैनल एवरीवन। आई होप यू ऑल आर डूइंग वेल। मेरा नाम है सौरभ। मेरा नाम है दहेश। तो आज हम करने वाले हैं 10 लेयर सैंडविच ईटिंग चैलेंज। आज के चैलेंज में होने वाला एक ट्विस्ट, और ये चैलेंज जो हारेगा उसको एक पनिशमेंट मिलने वाली है और वो भी कैमरा बॉय ने डिसाइड किया है। सो लेट्स गेट स्टार्टेड इन 3, 2, 1 एंड गो। सो गाइज, आज के चैलेंज का विनर हूँ मैंने कंप्लीट किया है इन 5 मिनट एंड 21 सेकेंड्स में, और दहेश ने कंप्लीट किया है 6 मिनट्स एंड 4 सेकेंड्स में। तो आज हम एक पनिशमेंट करने वाले हैं। सो कैमरा बॉय हमारा पनिशमेंट लाइए। सो ये आज का पनिशमेंट। सो आज का पनिशमेंट ये है कि दहेश को एक चिल्ली खानी पड़ेगी पूरी। ओ भाई, मारो मुझे मारो। और ये नींबू है, उसको मसाला लगा के उसको स्क्वीज करना है अपने मुंह में। तो करते एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी। पहले नींबू खाएगा या मिर्ची? यही बात करो। दहेश अभी उसका मिर्ची खा रहा है उसका। वो मैं लगा के दूंगा। मैं ही स्क्वीज करने वाला हूँ इसके मुंह में। खाने गए।
ऐसे अमेजिंग वीडियोस देखने के लिए Please प्लीज do डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब टू आवर चैनल So now we are signing off. #stay fit stay hungry